Here is the key, madam. थैंक यू। आपके होटल में 24/7 गर्म पानी आता है ना? हमारा भी होटल है। सर्दियों और बारिशों के मौसम में गर्म पानी का समस्या। मैम, आपके होटल में भी नियो हीट पंप लगवा लो। हाँ मैडम, सभी सीजन में 24 घंटे गर्म पानी आता है। होटल आने वाले कस्टमर्स बहुत हैप्पी रहते हैं मैडम। सच में? जहाँ भी नियो हीट पंप होता है, गर्म पानी हर वक्त होता है।